नमस्कार जय जगन्नाथ मो प्रिय आपण मन स्वागत करुचे ओडिया बहु प्रिया को तो थंबनेल देखि किसी जानी आपन मैंने तो ये 2 दिन वीडियो बनई जेहेतु ब्रह्मपुर माने आम एरिया रे माने ब्रह्मपुर रे चली ठाकुराणी यात्रा तो ब्रह्मपुर जो मैंने तो देखुवे निश्चय भाव देखुवे ब्रह्मपुर जोरदार फेस्टिवल केमती यात्रा चली तो मु तो एपर्यंत जाइनी कि मेन कथा हूँ भगवान को बा माँ को कौ ठाकुराणी मनरे भक्ति थे मनरे विश्वास थे आपे आपे भगवान डाक शुणती बा बुझती आपर्यंत जाइनी जीवी जी आसले जीवी कि ए 2-3 दिन भितर जापे तो यहाँ जो वीडियो देखा चाहते यहाँ 2-3 दिन वीडियो तो मुझे आशा करूँ 2 दिन वीडियो को बहुत सारा भल भाव लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे जमार भूलें चलते वीडियो स्टार्ट हो देखो आ फुल एंजॉय कर देखुए हालत केमती करके रखी से थाकर लुगापटा सब भी बाहर कर देते एमती खोज बाकी बहुत मलिया जिनस भी अच्छी मुझे करी कि करें कम तो ये कम करी मत खावा पड़ो न खाइले माड तो चलतु मुझे सजे दिए तापर आपण मानक देखा देखुए से थाकर साइज रे होकर रहीगला मुझे बेड झाड़ी देखुए टेडी हेल्ले केमती पड़ी तो ताकू साइज करदेवी तापर कथा भी देखुए फाइनाली मोर माने खट सजा रही बाकी रखार अच्छे आ भितर भी मलिया था मोर येटा भी ब्लाउजटा भी नहीं पकई धोईकी पिंधि ये पाँ पोछटा खाली आनिक आज पकई सफा कले सीना किए पकाउची असना पकई देखो मो सबुदा पेंट काढ मुसा काढी दो देखुए फास्ट टाइम वाशिंग मशीन रे कार पड़ला रे कार पड़ला रे पूरा भीतर देखा जाउनी आका निज मुह देखा जाउची आसरा रही गले देखा जियो हे लाई संगे संगे करू ना कौन संगे संगे जल्दी जल्दी मार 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 वीडियो आवरी बाहर आवरी देखो मुझे बेटा करते बेटा कर हल्ले लगुच तो देख गदा भी गदा है दिथर हम थे ना दिथर हेल्ले जा सफा एटा नहीं रखे से माँ आपण मैंने देखुए माने 2 दिन वीडियो जेहेतु थिला अल्प अल्प थिला तो पूरा लॉन्ग बने नथली जहाँ थिला आपण मानू एंटरटेनमेंट करियो बोली मोर आशा तो एटा मोर खाइबा टाइम एबे आसीबो सोइबा टाइम रो वीडियो देखु टिकिला जी एते ऊपर लगे जे देखले मोर बायन सब काम खत्म हाँ नहीं दे दो ना आओ दे दो देखुवे माने किए नहांती आपण मैंने भावुवे मु कौन एका मु रूम रे शोले कि नहीं मो पाखे आई शोले तो दंड नाच जो चलता तो गंजाम साइड पटे तो दंड नाच चलता से प्रिंस पलैते तो से आई मोर मिसिकी शोलु
ଆଗକୁ 2 ଦିନର ଭିଡ଼ିଓ ଯେହେତୁ ଘରକୁ ଗେଷ୍ଟ ଆସିଥିଲେ ମାନେ ଆମ ବ୍ରହ୍ମପୁରରେ ଯାତ୍ରା ଚାଲିଛି ତ ସେଥିପାଇଁ ମାସଟା ଯାକ ଯେହେତୁ ଯାତ୍ରା ଚାଲିଛି କେହି ନା କେହି ଘରକୁ ଗେଷ୍ଟ ଆସନ୍ତି, ସେମିତି ଆସିଥିଲେ। ଆଗକୁ ଦେଖିଲେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖୁଥିବେ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ହେଇଯାଇଛି, ମାନେ ଗୁଡ଼୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ ଆପଣମାନଙ୍କୁ। ତ ଏବେ ମୁଁ ଭାତ ବସେଇଛି, ଯେହେତୁ ଘରକୁ କୁଣିଆ ଆସିଛନ୍ତି ତ ଅଧିକାରେ ଭାତ ବସେଇଛି। ଗୋଟେ ହାଣ୍ଡିରେ ଭାତ ବସେଇଛି, ତଳକୁ ଗ୍ୟାସ୍ ବାହାର କରିଦେଇଛି। ଏବେ ଦେଖୁଥିବେ ମୁଁ ସାଉଣ୍ଡ ଅଫ୍ କରିଦେଇଛି, କାହିଁକିନା ମୁଁ ସ୍ଲୋରେ କଥା ହେଉଥିଲି। କାହିଁକିନା ସେତେବେଳେ ମୋ ଦେହ ଟିକେ ଭଲ ନଥିଲା, ତରବରରେ ରୋଷେଇ କରୁଥିଲି ତ ସ୍ଲୋ ସେ କଥା କହୁଥିଲି। ତାପରେ 1-2ଟା ଆଇଟମ୍ ସିନା ଆମେ କରିବା, 2-3ଟା ଆଇଟମ୍ କରିବାକୁ ପଡ଼େ, ସେଥିପାଇଁ ଟିକେ ପରିବାପତ୍ର କାଟିଲା ବେଳକୁ ଲେଟ୍ ହେବ ବୋଲି ମୁଁ ସେଇ ଟେନସନ୍ରେ ଥିଲି। ତ ଏଥିରେ କିଛି ଶୁଭୁ ନଥିଲା, ସେଥିପାଇଁ ଭଏସ୍ଟାକୁ ଅଫ୍ କରିଦେଇଥିଲି, ନହେଲେ ସେମିତି କିଛି କାରଣ ନାହିଁ। ସାଉଣ୍ଡ ସେତେବେଳେ ସିଆଡ଼େ ମମି ବାବା ସବୁ କଥା ହେଉଥିଲେ ତ ସାଉଣ୍ଡ ଆସୁଥିଲା, ଆବାଜ ତ ବଡ଼ ପାଟିରେ ଘଡ଼ ଘଡ଼ ସାଉଣ୍ଡ ହେଉଥିଲା, ସେଥିପାଇଁ ମୁଁ ଭଏସ୍ଟାକୁ ଅଫ୍ କରିଦେଇକି ମୋ ଭଏସ୍ କରିଦେଉଛି। ଆପଣମାନେ ବୁଝିପାରୁଥିବେ, କିଛି କଥା କହିଲେ ବୁଝିବନି, କିଛି କଥା ଅନୁଭବ କଲେ ବି ବୁଝି ହୁଏ, ସେମିତି। ତ ଆଗକୁ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖନ୍ତୁ ଆଉ ଜାଣିପାରିବେ। ଆଉ ୱାସିଂ ମେସିନ୍ ମୁଁ କେମିତି ଆଉ ଥରେ ଷ୍ଟାର୍ଟ ମାନେ ପ୍ରିନ୍ସଙ୍କର ପଡ଼ିଛି, ତ ଆପଣମାନେ ଦେଖିଲେ ହିଁ ଜାଣିପାରିବେ ଭିଡ଼ିଓଟି ଏଇ ପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ ଦେଖିଥିବାରୁ ଅଶେଷ ଧନ୍ୟବାଦ। ଆଗକୁ ଭିଡ଼ିଓ ଅଛି, ଦେଖିଲେ ହିଁ ଜାଣିପାରିବେ। ଦେଖୁଥିବେ ମାନେ 2ଟା ଆଇଟମ୍ ହେଇଗଲା ପରେ ମୁଁ 3rd ନମ୍ବରଟାକୁ ଆସିଛି। ଆଳୁ ଆଉ ଫୁଲକୋବିରେ ଚିପ୍ସ ବନେଇଛି, ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ ଆଉ ଏନ୍ଜୟ କରୁଥିବେ। ମେସିନ୍ରେ ସଫା କରିବାର ମାନେ କାଲି ପ୍ରିନ୍ସ କରିଦେଇଥିଲେ, ଏଇଟା ମୁଁ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଟାଇମ୍ କରୁଛି। ଏଥିରୁ ମଳିଆ ବାହାର କରିସାରିଲାଣି, ଏଇଟା ଲଗେଇବି। ଆପଣମାନେ ଦେଖୁଥିବେ ଏମିତି ଲଗାଯାଏ। ଏଟାରେ ପଡ଼ିବ ସର୍ଫ, କାଲିର ସର୍ଫ ଟିକେ ବାକି ଅଛି। ଚାଲନ୍ତୁ ଦେଖୁଥିବେ କେତେ ଯା ପଡ଼ିଛି, ମୁଁ କିଛିଟା ଦେଖି କରିବି ଆଉ। ରୁହ ଏତିକି ପକେଇଛି, ଆଉ ଅଲଗା କ'ଣ ପକେଇଲେ ହବ? ସର୍ଫ ଦେଇନି, ସର୍ଫ ମଗ୍ 2ଟା ଆଣିଥିଲେ, ସେଦିନ ହେଇଥାନ୍ତା କିନ୍ତୁ ମଗ୍ ଯାକ କିନ୍ତୁ ଦେଖାଯାଉଛି। पूरा लगा ଟିକେ ସ୍ଲାଇଡ୍ ଦିଅ ଭିତରକୁ। ଆହୁରି ପକ ମଳିଆ ଯାକ। ହଁ ଥାଉ। ओके ऑन कर। ऑन कर, ऑन कर। ହାତ ପାଉନି।
रो मोटर टांके पानी अच्छे ना ना लगे दिए ना मो हाथ पानी एड़ा ऑन करियो एड़ा ऑन करी तापर कौन करियो तापर पानी आइला देखो पानी आइला शेड पाइपटा खोलो शेड कम खोलो न जोर आई हो इयारे सर बोले हाँ हे मोटरटा लागिथिला ना सेतिपाई सिंध होउची हाँ हाँ थाऊ तुम खोल जो ना बंद कर देखुवे यहाँ 35 है बुलिया स्टार्ट है पूरा सुखी यहाँ देखुवे कौ दिन वीडियो बोले आश्चर्य होते जो दिन देखुवे जो पार्लर वीडियो पकई थी ता पूर्व दिन वीडियोटा यहाँ मुझे गोटे टिके पेकटा बनई तो करी आशा करची आपण मानक ये टिप्स भल लगे तो आपण मैंने देखुवे मु बेसन हलदी आउ दही को लेकिन गोटे पैकटे करके लगेली आपण मैंने कौन यूज करती मु जाने किंतु एटा मु दहीटा फास्ट टाइम पे यूज कली आउ किछि नुह तो यहाँ जो देखुवे फास्ट टाइम पे यूज करची नले मु बेसन हलदी लगेले मो फेस रे ग्लो आसे तो मु ये टेक्निकटा जानी आपण मन पाखरे शेयर कली जदि वीडियोटी भल लगी निहाती भाव लाइक कमेंट शेयर एंड सब्सक्राइब करियो भूलबेनी पुणी देखा हम नेक्स्ट ब्लॉग रे न्यू ब्लॉग सहित न्यू रेसिपी रे तो ये विदय ने देखुवे एमती पैकटा को पूरा गोलेबे आ गोलैकी बनइबे तैयारी करिकी 5 मिनट रखिदेवे आ फेस रे लगेबे मुँह धोईदेवे यही 2 दिन ब्लॉगटी आपण मानक केमती लगला निहाती कमेंट करेंगे। रहुची नमस्कार जय जगन्नाथ।